दोस्तों पूरे देश में ये समस्या आ रही है कि लोगों के पास कैश नहीं है। एटीएम कार्ड किसी काम के नहीं है क्योंकि एटीएम मशीन के अंदर बिल्कुल भी कैश नहीं है। ऐसा क्यों हो रहा है? ये समस्या हमको कब तक देखने को मिलेगी, कब तक इससे हमें निजात मिलेगा, आइए इस वीडियो में हम जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जरा इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने इस चैनल हिंदुस्तानी हेल्पर को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साथ ही साथ इस घंटी के निशान को दबाइए और हमारी लेटेस्ट वीडियोस के फौरन लुत्फ उठाइए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रवीण शुक्ला, करता हूं आपका स्वागत इस नई वीडियो में। दोस्तों इस समस्या का नाम दिया गया है कैश क्रंच। अब कैश क्रंच समस्या होती क्या है? इसमें आपको कैश की कमी देखने को मिलती है पूरे राज्यों में या फिर कह लीजिए देश भर में। दोस्तों ये समस्या होती तब है जब किसी भी राज्य में चलते हैं इलेक्शन। देखा जाए अभी चल रहा है इलेक्शन कर्नाटका में, लेकिन उससे इतना बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए पूरे देश भर में। दोस्तों बताया जा रहा है कि बिहार, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, मध्य प्रदेश और गुजरात में ये समस्या हमें देखने को मिल रही है। अब ये समस्या कुछ दिनों से देखने को मिल रही है और उम्मीद है कि कुछ दिनों तक आगे ऐसे ही चलता रहेगा। वित्त मंत्री जी की ओर से ये सूचना दी जा रही है कि पूरे देश में कैश की कमी नहीं है, बहुत सारा कैश है, लेकिन समस्या ये है कि ये कैश अनडिस्ट्रीब्यूटेड है। मतलब कि ये कैश आपको कई सारे राज्यों में ज्यादा मिलेगा, कई सारे राज्यों में कम मिलेगा। तो वो एक ऐसे संगठन का निर्माण कर रहे हैं जो कि ये कैश का डिस्ट्रीब्यूशन बराबर करेंगे, बैलेंस करेंगे राज्यों के बीच में। उन्होंने ये हमें इशारा दिया है कि 3 दिन के अंदर आपको समाधान देखने को मिल जाएगा। हमें उम्मीद है कि जल्दी ऐसा होगा और जैसा ही होगा हम आपको सबसे पहले बताएंगे। तो जरूर से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे दिए गए बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों और शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक। फिलहाल के लिए इतना ही, चलता हूं, बाय।